दोस्तों एक आदमी अपना बर्थडे केक बना रहा होता है और 2 दिन बाद उसका बर्थडे होता है, तो वो अपने दोस्तों के लिए इनविटेशन कार्ड बनाता है और डॉग को लेटर बॉक्स में डालने को देता है। लेकिन डॉग की बेवकूफी के चलते सारा लेटर गटर में चला जाता है और उसपे से सबके नाम मिट जाते हैं। फिर वो डॉग और भेड़ मिलकर दिमाग लगाते हैं और सबके लिए कॉस्ट्यूम सिलने लगते हैं। हे भोले शंकर, जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसके सभी सपनों को पूरा करना। और बर्थडे वाली रात उस आदमी के रिलेटिव्स बनकर सभी भेड़ें अपने कॉस्ट्यूम में आती हैं और पूरी रात वो सब पार्टी करते हैं।